मुंबई छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस जाने वाली 3 लोकल्स हैं। वाजून 42 मिनिटांची कल्याणला जाणारी धीमी लोकल थोड्याच वेळा प्लॅटफॉर्म क्रमांक 1 वर येत आहे। 10:42 की कल्याण जाने वाली धीमी लोकल थोड़े ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 1 पर आ रही है। प्लॅटफॉर्म क्रमांक 3 वर आलेली लोकल 10:37 मिनिटांची बदलापूरला जाणारी जलद लोकल आहे। ही लोकल मुलुंड, ठाणे, डोंबिवली, कल्याण या स्थानकांवर थांबेल। पुढे सर्व स्थानकांवर थांबेल। प्लॅटफॉर्म क्रमांक 3 पर आई हुई लोकल 10:37 की बदलापुर जाने वाली तेज लोकल है। ये लोकल मुलुंड, ठाणे, डोंबिवली, कल्याण इन स्थानकों पर रुकेगी। ये लोकल मुलुंड, ठाणे, डोंबिवली, कल्याण इन स्थानकों पर रुकेगी। सभी